व्हाट्सअप गाइस के सबसे पहले वेलकम बैक टू अवर चैनल। सो आज हम खेलने जा रहे हैं इंडियन ट्रेन सिमुलेटर 2020 8.4 वाला वर्जन। और इस ट्रेन में इस गेम में हम बहुत ही मज़े करने वाले हैं क्योंकि इसका जो नया वर्जन है वो सभी से बेकार वर्जन में से एक है। और ये वर्जन अच्छा है तो मैंने इसे डाउनलोड किया है। गाइस एग्जैक्टली आपको सॉरी क्योंकि थोड़ा सा कुछ काम था और नॉइस आ रहा तो मैं उसे थोड़ा ठीक करने का था। और यह है अपना WDP5 है शायद ये सॉरी वेब 5 या फिर वेब 7 वाला है ये। ओके ऑर्बिट मोड पे जाकर देखते हैं। वेब 7 है ये। और इस गेम में ना हम स्पीड लिमिट ब्रेक करके भी हम जा सकते हैं, मतलब इतना ओपी गेम है ये। उस गेम में हमें कुछ सुनना पड़ता था थोड़े, और मैं पेंटोग्राफ को रियर पे करता हूँ। आपको एक साउंड आ रहा होगा वही है। और हमारी टीम फुल हॉकिंग के साथ भी जाएगी। विथ लिमिट ऑफ स्पीड ब्रेकिंग थ्रोटल डाउन करता हूँ। हम चेन्नई से निकले थे अराकुरम के लिए और हम सक्सेसफुली अपने पहले मिशन में पहुँच भी चुके हैं। थ्रोटल 13 पे है, 13 पे रहने देते हैं। धीरे धीरे जाके थोड़ा सा इंक्रीज किया। Passengers, your kind attention please. Train number 10201 Goods Express is scheduled to depart from platform number 6. Passengers, your kind attention please. Train number 10201 Passenger Express is arriving at platform number 4. Goods Express is arriving at platform number 5. ICF कोच है और ये अपना वो लोग Passengers, your kind attention please. Train number 12655 Passenger Express is scheduled to depart 1 Goods Express.
वजह से हमें एक रैप 7 की ये बता इसका नाम नहीं भूल गया मुझे रूटीन में पूरा नाम मुझे बता के दे के बोलोगे तो नाम वो सब मेरा Passengers, your kind attention please. Train number 1201 Goods Express is scheduled to depart from platform number 5. Passengers, your kind attention please. Train number 12655 Passenger Express is arriving at platform number 4. हीराखंड एक्सप्रेस Passengers, फुल हॉकिंग के your साथ kind attention please. Train number 126. सो गाइस आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। लोग के अगले वीडियो में पाएंगे।